2500 साल पहले शांति का संदेश देने वाले गौतम बुद्ध के इस महापरिनिर्वाण स्थली की शांति बम धमाकों ने भंग कर दी। आईबी अलर्ट के बाद भी बोध गया के महाबोधि मंदिर को आतंकियों ने निशाना बना ही लिया। रविवार सुबह 5:30 बजे मंदिर परिसर और उसके बाहर आतंकियों के प्लान किए एक के बाद एक 9 बम फटे। धमाकों की आवाज ने लोगों को दहला दिया। पीछे से आया है और एक हम लोग दीप जो घर है ना, जहाँ पर हम लोग बटर लैम्प को हम लोग ऑफर करते हैं, तो वहाँ पर एक हुई धमाका। और एक रत्ना घर जो है भगवान बुद्ध ने महत्वपूर्ण चौथा सप्ताह व्यतीत किए थे, वहाँ पर जी हुआ है। और जो धमाका हुआ है वो काफी धमाकेदार धमाका है। मौके से एक जिंदा बम भी बरामद किया गया है, जिसे बम निरोधक दस्ते ने निष्क्रिय कर दिया। सबसे पहला धमाका मंदिर परिसर के अंदर स्थित बोधि वृक्ष से सटे चबूतरे के पास हुआ। इसे मिलाकर कुल 4 धमाके मंदिर परिसर में हुए। मंदिर परिसर के बाहर एक धमाका महात्मा बुद्ध की 80 फीट ऊंची प्रतिमा के पास हुआ। 4 ब्लास्ट टेम्पल कॉम्प्लेक्स में हो गए हैं। 3 ब्लास्ट तारगी मॉनेस्ट्री में हो गए हैं। 1 ब्लास्ट बुद्धा के स्टैचू के नजदीक हो गया है, उस बुद्धा की मूर्ति के नजदीक हो गया है। और 1 ब्लास्ट टूरिस्ट बस वहां खड़ी थी, वहां हो गया। 2 लाइव बम पकड़े गए हैं, उसको डिफ्यूज कर दिया है। धमाके से मंदिर या बुद्ध की मूर्ति को नुकसान नहीं पहुंचा है। एनएसजी और एनआईए की टीम भी जांच कर रही है। ये धमाका सुरक्षा में एक बड़ी चूक को उजागर करता है, क्योंकि आईबी ने हफ्ते भर पहले ही अलर्ट जारी किया था। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी मौके पर पहुंचे। 9 बम ब्लास्ट हुए हैं और 2 बम ब्लास्ट नहीं हो सके हैं, उनको डिफ्यूज किया गया। घटना की सूचना मिलते हमारे सभी जिले के अधिकारीगण वहां पहुंचे। बिहार में ये पहला आतंकी हमला है। इस हमले के बाद पूरे राज्य में चौकसी बढ़ा दी गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, जानू दुनिया।